जो हमारे बीच में है पास्टर तहसीन गुल खान जो यूके से हैं और सिस्टर शकीना हमारे बीच में है। मैं चाहता हूं आप दोनों प्लीज सामने आ जाएं, हम आपको वेलकम करना चाहते हैं। छोटा सा भेंट उनकी वाइफ भी सामने आ जाए। Praise the Lord. Hallelujah. हम तो रास्ते के बाद ही हैं, हमको तो हर दम हर रोज आप सुनते ही हैं यहाँ पर। तो आज का वक्त हम सीधा पास्टर तहसीन को हम देते हैं। पास्टर तहसीन भी वेलकम है। Hallelujah.
जाता है, यीशु के नाम से हर पाप धोया जाता है, यीशु के नाम से पाप दुआओं को सुनता है।
हर लश्कर भी झुके यीशु
Yeah.
के नाम
تقریباً ہو گئے کہ ہم راس-ال خیمہ میں ہیں اور وی آر سو گریٹفل، ہم بہت زیادہ شکر گزار ہیں اس بات کے کہ خدا نے ہمیں آپ سے بڑے ہی خدا کا شکر کرتے ہیں کہ ہم تعلیم کو لے گئے اور اس کے خاص کیا ہے؟
اختیار کیسے ملے گا؟ متی 28 باب اور اس کی 18 میں 28 میں پارا میتیو چیپٹر 18 یسو نے پاس آ کر ان سے باتیں کی اور کہا کہ آسمان اور زمین کا کل اختیار آسمان اور زمین کا کل اختیار مجھے دیا ہے. یہ اختیار کس کے پاس ہے؟ یسو مسیح. بائبل میں کیا لکھا ہے کہ عورت کا سر کون ہے؟ مرد کا سر کون ہے؟ مسیح کا سر کون ہے؟ اس کو کہتے ہیں اختیار. ہللویا. یہ اختیار کا سسٹم ہے جو خدا نے دیا. عورت اور مرد جو ہیں وہ کلیسیا کو ظاہر کرتے ہیں. کلیسیا کا اختیار کس کے پاس ہے؟ یسو کے پاس. یسو کا اوپر جو ہے یسو کا سر کون ہے؟ باپ ہے. اور آسمان اور زمین کا کل اختیار کس کو دیا گیا ہے؟ خدا بس یسو مسیح ناصر. اور یہ اختیار ہم تک کیسے پہنچتا ہے؟ سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند نے یہ اختیار جو تھا اپنے 12 شاگردوں کو بائبل میں بتایا کہ جس نے 12 کو بلایا اور ان کو اختیار دیا. ان کو اپنا اختیار دیا. پھر ایک اور جگہ پہ ہم دیکھتے ہیں کہ اس نے 70 کو بلایا ایسے ہی اور ان کو اختیار دیا, ان کو اتھارٹی دی. پھر ایک جگہ پہ ہم دیکھتے ہیں کہ اس نے 72 کو بلایا اور ان کو اختیار دے. پھر ایک جگہ پر ہم دیکھتے ہیں کہ 120 کی جماعت وہاں پر موجود ہے اور اس اختیار میں بیٹھے ہوئے ہیں جو خدا نے ان کو دیا. لیکن اختیار کا سلسلہ یہاں پر ختم نہیں ہوتا. وہ اختیار جو ہے وہ خدا نے اپنے لوگوں کو دیا. میرے ساتھ ایک مرکز کی تھی مرکز کی جیل اس کے 16 باب میں جائیں گے اور اس کی 16 بھی ہے. لکھا ہے کہ جو ایمان لائے اور بپتسما لے وہ نجات پائے گا, جو ایمان نہ لائے وہ مجرم ٹھہرائے جائے گا. کس کی بات ہو رہی ہے؟ جو ایمان لائے. اور آگے کیا لکھا ہے کہ ایمان لانے والوں کے بیچ میں. ہللویا. ایمان لانے والوں کے بیچ میں. یہ بات جو ہے 12 سطر سے پڑھ لی ہے. یہ 70 72 120 سے پڑھ لی ہے. یہ بات ان 5 برات کے اندر آپ لوگوں سے پڑھ لی ہے. بلکہ لکھا ہے کہ جو ایمان لائے ایمان لانے والوں کے بیچ میں یہ موجود ہے. تو یہ اختیار کس کو دیا گیا ہے؟ پھر ایمان لانے والوں. اس کا ایک اور ثبوت ہمیں افسیوں کے خط میں ملتا ہے. پولس رسول کا خط افسیوں کے نام اور اس کے اندر جاتے ہیں چیپٹر 1 میں جا کر اور اس کی 20 آئے افسیوں پہلا باب اور اس کی 20. لکھا ہے کہ جو اس نے یعنی خدا نے باپ نے مسیح میں کام کیا جب اسے مردوں میں سے زندہ کر کے اپنی دائیں طرف آسمانی مقاموں پر اور ہر طرح کی حکومت اور اختیار اور قدرت اور ریاست اور ہر ایک نام سے بہت زیادہ بلند کر دیا. نہ صرف اس سے جو جہان میں بلکہ آنے والے جہان میں بھی جو نام دیا جائے گا اس سے بھی اور سب کچھ یسوع کے پاؤں تلے کر دیا اور اس کو سب چیزوں کا سردار. ہللویا. یسوع سب چیزوں کا کیا بن گیا ہے؟ سردار. یسوع نے کیوں کہا تھا کہ آسمان اور زمین کا اختیار اس کے پاس ہے؟ اس لیے کہ جب یسوع آسمان پر ہے کیونکہ وہ آسمان سے آئے آسمان کا بادشاہ. ہللویا. زمین پر آ گیا ہمارے لیے. جب وہ مرا کام پر گیا تو کیا ہے کہ وہ عالم اربا میں اترا اور وہاں پر جا کر اس نے قوت والے اختیار والے کو برملا تماشا بنایا. اس نے جا کر کنچیاں جمع کی. اب جہاں پر بھی آپ دیکھیں اگر آپ دنیا کے کسی بھی حصے میں چاہے زمین کے نیچے چاہے زمین کے اوپر ہے چاہے آسمان میں ہے ہللویا آپ کو ایک ہی شخص کا اختیار ملے گا جس کے نام کا ہمیں ہم گیت گا رہے ہیں. وہ کون ہے؟ خداوند یسوع مسیح ناصری. ہللویا. اور کیا کیا خداوند باپ نے سب چیزوں کا اختیار یسوع کو دے دیا. دیکھیں کہ سب چیزوں کا سردار بنا دیا. لیکن 22 آیت کے آخر میں کہے اسے سب کچھ اس کے پاؤں کے نیچے کر دیا اور اس کو سب چیزوں کا سردار بنا کر آگے کیا لکھا ہے؟ کس کو دے دیا؟ کس کو دے دیا؟ کلیسیا. یسوع کو کس کو دے دیا؟ کلیسیا. کلیسیا کون ہے؟ ہمیں خالی جیسے ملا ہے کہ پریا جیسے ملا ہے. پریا کیوں؟ کیونکہ اس کے پاس کیا ہے؟ یسوع نے آسمان پر جانے سے پہلے کیا کہا تھا؟ آسمان اور زمین کا سارا اختیار میرے پاس ہے. تو اختیار کس کے پاس ہے؟ خداوند یسوع مسیح. میرے پاس کون ہے؟ میرے پاس یسوع مسیح. ہللویا.
मेरे पास वो यीशु मसीह है जिसके पास सारा अख्तियार है। बचपन में बचपन जब मुझे लड़ाई हुई थी जब सी हॉले पैंट आपने जैसा मुझे याद है मेरे पास स्कूल के सामने लड़ाई मैं कि एक मिनट लो मैं प्रताप ले गया ऐसे बोलते हैं हां जी मैं अपने बूट ले गया तो अच्छे क्लोज करो तेरे जितना ऐसे कहता नो नहीं पढ़ने तो क्यों था कि तुम्हें पता था कि मेरे से बड़ा मुझे मेरे साथ पर मौजूद आ लेंगे जब पुलिस आपके खिलाफ कर रहा हो आपको ये करने की कुछ जरूरत नहीं आपको तहसील को सामने आने की जरूरत आपको एक मिनट लो मैं वो बंदे ले कह रहा है जो मेरे पास आ ले अल्लाह कौन है वो खुदावन के बाद में लिखा है कि हमारी कुश्ती गोश्त और खून के खिलाफ नहीं बल्कि आसमानी फौजों से है जो आसमानी मुकामों में रहती हैं उन कुवत वालों में इख्तियार वालों के जो है वो उनसे हमारी जंग है और उन्हीं हुकूमत और इख्तियार वालों और कुदरत वालों और रियासत वालों हर एक के ऊपर यीशु मसीह को जो है वो इख्तियार दे दिया गया है। सो जब इख्तियार है तो फिर किन चीजों पर इख्तियार है? यीशु का इख्तियार बीमारी का है बाइबल में क्या लिखा है कि हमारी कुश्ती जो है वो इख्तियार वालों के खिलाफ
That means ki ek ikhtiyar khuda ka hai and then there is somebody else jo ke wo bhi ikhtiyar wale hai. Dekh sakte hain ifsiyon ki tarah likhe aage ifsiyon che baap hai uske baad ye hai hamari likha hai ki khoon aur gosht se kushti nahi karna hai yahan par ye nahi likha ki kushti karni nahi hai बहुत सारे किसी ही ईमानदार ये सोच के बैठे कि हमें कुश्ती करनी ही नहीं ये नहीं होता कि हमें कुश्ती नहीं करनी क्या लिखे किससे कुश्ती नहीं करनी खून और दैट मींस के भाई से इधर कुश्ती नहीं करनी पादरी साहब ने अगर आपको कह के आज आपने दुआ नहीं करनी तो पादरी साहब से कुश्ती नहीं करनी अगर खुदा के खादर ने आपको सरपनिश की है डांटा है किसी बात से तो दर्जा भी उसकी शिकायत नहीं करनी खादम दे खादम ने दूसरे बंदे ना कान से शिकायत नहीं करी तो खुदावंद के लोग हैं किसी के खिलाफ गुस्सा नहीं करा किसी को गाली नहीं देती हस्बैंड अपनी बीवी को ना मारे मगर तुम्हारी कुश्ती गोश्त और खून से नहीं बीवी अपने शौहर को बुरा भला ना दे औलाद अपने माँ बाप के खिलाफ बगावत ना करे यानी कि दुनिया के अंदर जिस्म की हम लड़ाई नहीं लड़ रहे हम लालच की लड़ाई नहीं लड़ रहे लेकिन कुश्ती जरूर करनी है और वो कुश्ती किसके खिलाफ है हुकूमत वालों के इख्तियार वालों के ये इख्तियार वाले कौन है ये पुलिस को कहां से इख्तियार मिल रहा है मेरे साथ आप एक हवाला देखें लूका के लिए अगर इख्तियार यीशु को ले फिर पुलिस के पास कहां से इख्तियार है यीशु नचीन है लूका के लिए चौथा बाब और उसकी पांचवी लिखा है कि अबलीस ने उसे ऊंचे पर ले जाकर दुनिया की सब सदस्य फल धर्म में दिखाई और उससे कहा कि ये सारा इख्तियार और उनकी शान शौकत मैं तुझे दे दूंगा क्योंकि ये मेरे सुपुर्द है जिसको चाहता हूँ देता हूँ यीशु ने जवाब में उससे कहा कि लिखा है तू सिर्फ खुदा मन में खुदा को अब प्लीज कैसे इख्तियार करता है उपाशिका की किताब देखिए प्रकाशित वाक्य प्रकाश की पोथी उपाशिका उसके 13वें बाब में है उसकी चौथी है इख्तियार प्लीज को कहां से मिलता है लिखा है कि उस अजदहा ने अपना इख्तियार उस मेहमान को दे यहां पर जो मेहमान जिसका जिक्र है ये लोगों की बात हो रही है ये उसकी किंगडम की बात हो रही है अगला मेहमान जो है वो एंटी क्राइस्ट है लिखा है कि उस अजदहा यानी सैतान ने शैतान ने अपना इख्तियार उस मेहमान को दे दिया था इसलिए कि उन्होंने क्या किया था मेरी मानत बनो जैसा मैं अबलीस ने भी उसको कोई काफी सेल कर दिया कहे तुम खुदावंत की मानत बन जाओ लेकिन फर्क क्या था अप्रोच का फर्क एक वे जो है वो सबमिशन टू गॉड है दूसरा वे जो है वो रिबेलियन टू गॉड है एक वे जो है वो खुदावंत के हुक्मों के आगे झुककर खुदावंत के कदमों में झुककर उसकी तौबा और बपतिस्मा करके उसके कदमों में आकर उसे प्यार को सिद्ध करना और दूसरा जो है वो उसके खिलाफ जाना जब हम गुनाह करते हैं कलाम में लिखा है जो गुनाह करता है वो गुनाह का क्या है गुलाम है क्या है गुनाह का गुलाम है तो जो गुलाम होता है वो किसके इख्तियार में होता है अपने मालिक के अबलीस को किसने इख्तियार दिया हमने हम सब ने गुनाह किया खुदा की जलाल से तो हमारी कुश्ती किसके खिलाफ है इख्तियार और वो इख्तियार किसने उसको दिया होता अपने ऊपर हमने और उस इख्तियार को उठा कर उखाड़ कर फेंकने के लिए कौन हमारे पास है खुदावन यीशु मसीह नासरी इसलिए चाहिए कि हम खुदावन में आ जाए हालेलुया क्योंकि अगर आप खुदावन में नहीं है मैं आपको लिख के दर्श दे सकता हूँ कि आप सीधे जहन्नम में जा रहे हैं अगर आप इसी वक्त डेथ हो जाए अगर आप खुदावन में नहीं है अगर बॉन अगेन नहीं है लिटरली आपको पकड़ के वो हेल में डाल देंगे ठीक है आप अगली की बात चाहिए जितना मर्जी हम कहने को पैदा मिश्र घराने में पैदा होते हम में से कौन जो है वो पैदाइशी मसीह है आप सारे झूठ बोल रहे हैं क्योंकि पैदाइशी मसीह कोई होता ही नहीं
میں سے کوئی بھی پیدائشی مسیح نہیں ہے. اگر آپ پیدائشی مسیح ہیں آپ کہہ رہے ہیں کہ میں اپنے باپ کے خون کی وجہ سے مسیح ہوں, لیکن ہم باپ کے خون کی وجہ سے نہیں, ہم یسوع کے خون کی وجہ سے, ہم اپنے باپ کے خون کی وجہ سے گناہ گار ہیں, آدم کی نسل میں سے, گناہ کی نسل میں سے ہم اس فانی بدن کو رسیو کرتے ہیں. میرے باپ نے مجھے مسیحیت نہیں دی, میرے باپ نے مجھے جنم دیا ہے اور اس ماں جو ہے گناہ کے بدن میں جنم دیا, لیکن ہم مسیح ہوئے یسوع مسیح کے خون کے وجہ سے پیدا ہوئے. سو اختیار کو ہم نے ڈیل کیا, اختیار کو ٹرانسفر کرنا ہوگا, اپنا لیگل رائٹ جو ہے وہ خدا یسوع مسیح کو دینا. دوسری چیز ہے ہم نے کیا پڑھا تھا, یسوع مسیح اختیار اور قوت میں جاتا تھا. تو پولیس والا آ گیا وردی اس کے پاس ہے, سوری بھائی آپ کو میں نے ایگزامپل کے طور پہ یوز کیا, بھائی کو آ کے کہتا ہے کہ جی آج تو پیپر ہی نیچے آتے ہیں تو بیٹھے ٹھیک ہے, تو بھائی اگر وہ کہے کہ آپ کو ہم اریسٹ کرنا چاہتے ہیں, آپ کو میں پکڑنا چاہتا ہوں کیونکہ آپ کے پاس پیپر نہیں ہے, اب وہ بھائی کہے کہ جاؤ جو مرضی کر لو جو ہوتا ہے کر لو, وہ کیا کرے گا, کیا کرے گا بھائی, پکڑ کے جیل میں, اس کے لیے کیا استعمال کرے گا, وہ اختیار کو یہی ہے لیکن اختیار میں آ کر وہ دیکھ رہا ہے, لیکن کیا کرے گا وہ اس کے خلاف, اگر وہ بھائی اگر سدھا ہو جائے پولیس آئے وہ پڑھ کے ایک دو مار دے وہ کیا کرے گا, اپنی کان نکال کے کینسر آ جائے لمبے آپ آ جائے گا بھائی, اس کو کہتے ہیں قوت. آلے بھی بیٹھ جائے اختیار کے ساتھ تک ہمیں ایک اور چیز درکار ہے, وہ کیا ہے, قوت کیسے ملے, کس کی قوت میں خدا من چاہتے رہا تھا, روح القدس کی قوت. حالیلی کس کی قوت میں, روح القدس کی قوت. میرے ساتھ دیکھیں پریرنوں کے کام اعمال کی کتاب رسولوں کے اعمال اس کے پہلے چیپٹر کی آٹھ میں ہے. حالیلی پریز اللہ حالیلی. دیکھیں کہ جب روح القدس پر بنا ہے حالیلی یسوع مسیح کو مردوں میں سے جیو کہتا ہے, ہمیں کیا ملا ہے اختیار ملا ہے, ہمیں اختیار مل گیا ہے گناہ کے اوپر بدی کے اوپر اپنے اوپر اختیار, بغیر بھی اس کے کاموں پہ اختیار, لیکن ہم اس اختیار کو عمل میں لانے کا, اس کو ایکٹ کرنے کا, ان کو اپلائی کرنے کا ٹائم ہے, اس کے لیے ہمیں خدا نے کیا دیا ہے, بائبل میں لکھا ہے کہ جب روح القدس تم پر نازل ہوگا تو تم قوت پاؤ گے, سامرتھ پاؤ گے. ہللویا, یو ول ریسیو پاور ان دی نیم آف جیسس کرائسٹ. ہللویا, جب روح القدس تم پر نازل ہوگا تو تم کیا پاؤ گے, قوت. چھٹ دو جو بھی اندر آ رہے ہیں, چھٹ دو انہوں نے نہ دیکھا. دوبارہ میں پوچھوں گا, جب روح القدس تم پر نازل ہوگا تو تم کیا کرو گے, قوت پاؤ گے. جب روح القدس نازل ہوگا تو تم کیا کرو گے, قوت پاؤ گے. جب روح القدس نازل ہوگا تو تم کیا کرو گے, قوت پاؤ گے. ہللویا, کیا کرو گے, قوت پاؤ گے. اور روح القدس کیوں پر نازل ہوگا, صرف بارہ سطر پر, جب میں ایک خاص ایکسپلینیشن میں تھا جب بچپن میں میں نے کر کے چل چلے گئے تو کہتے ہیں روح القدس جو ہے وہ صرف بارہ رسولوں پر آیا, کچھ کہتے تھے کہ نہیں صرف فرسٹ سینچری میں آیا, کوئی دوسری میں کہتے ہیں نہیں جی نہیں ہوں کتوں ہوتا ہے کام غیر زمانے کے روپ میں, یہ سب غلط ہے. لیکن بائبل یہ بتاتی ہے کہ جب روح القدس نازل ہوگا تم قوت پاؤ گے, اور کلام کہتے ہیں کہ یہ وعدہ تمہارے ساتھ آگے دیکھے رسولوں کے بعد اعمال کی کتاب اس کے سیکنڈ چیپٹر میں جائیں گے اس کی 38 میں یسوع کے کلام میں کہ پترس نے ان سے کہا توبہ کرو اور تم میں سے ہر ایک اپنے گناہوں کی معافی کے لیے یسوع مسیح کے نام پر بپتسمہ لے اختیار پائے تو تم روح القدس کے نام میں اس لیے کہ جو مطلب تم یعنی ادھر جو لوگ کھڑے تھے تمہاری اولاد یعنی کہ جو نیکسٹ جنریشن آنی تھی اور ان سب دور کے لوگوں سے بھی ہے جن کو خدا ہمارا خدا اپنے پاس بلایا ہے. ہم تو دور کے لوگ غیر قوموں میں سے ہیں لیکن ہمارا خدا من نے ہمارے لیے کیا انتظام کیا ہے, اس نے ہمیں روح القدس دے دیا. ہللویا, اس نے کہا کہ میں ہر فرد بشر پر اپنی روح سے لے لوں گا اور آخری زمانہ میں یہ ہوگا اور تمہارے بیٹے اور بیٹیاں نبوت کریں گے تمہارے بوڑھے خواب دیکھیں گے. ہللویا, پریز اللہ, خدا من کے کلام میں ہمیں یہ بتایا گیا. اور اگر پولیس کی لانتی کو بدرو آ جاتی ہے ہم ڈسٹرنمنٹ آف اسپرٹ کی پاور کے ساتھ اس کو ڈسٹرن کر سکتے ہیں. ہللویا, علمیت کے کلام کے ساتھ ہم دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر جو بیٹھا ہے وہ کس پرابلم میں. ہللویا, معجزات کی قوت کے ساتھ ہم اس بیماری کو لعنت کو دور کر سکتے ہیں. ہللویا, ہم غیر زبانیں بول سکتے ہیں,
हम नबूवत कर सकते हैं, आने वाले हालात के बारे में जान सकते हैं, और खुदावंद का रूह हम में से किसी को रसूल बनाता है, किसी को नबी बनाता है, किसी को उस्ताद, किसी को चरवाहा और किसी को मुबशिर बना देता है, क्योंकि रूह की कुव्वत में हम चल रहे हैं। हालेलुया, हालेलुया। वो हमें मोहब्बत करना सिखाता है, रूह का फल दे देता है, रूह की हिम्मत दे देता है, रूह की पावर में हमें लेकर चलता है। लेकिन अगेन कोई बात है कि उस कुव्वत को अप्लाई करना, उस कुव्वत को अप्लाई करने के लिए हमें किस चीज की दरकार है, कौन कौन दरकार है, ये चाहिए था। क्या पाओगे तो कुव्वत पाओगे, क्या नाजर होगा, क्या नाजर होगा, होली स्पिरिट साढ़े जो किन्ने लोग हैं जेडे रोल को स्पिरिट से बैप्टिज्म ना करे, पवित्र आत्मा कितने थोड़े, पानी का बपतिस्मा कितना ना लिया, जिनके पास दोनों नहीं है वो कितने, इससे मतलब तीन तरह के लोग हमारे दरमियान बैठे, वो लोग जिनके पास कुछ नहीं, अभी इख्तियार भी नहीं, इट डजंट मैटर, आपको मिल जाए आ लेंगे। आज हम यहाँ से नंबर रिसीव करेंगे, ये उम्मीद है, आज हम इख्तियार को भी रिसीव करेंगे एंड देन वी रिसीव पावर। इख्तियार कैसे मिलेगा, जब हम तौबा करें, जब से तौबा करा के अपनी जिंदगी को दान देंगे, ठीक है, इख्तियार मिलेगा। और जितना ने पानी का बपतिस्मा लिया हुआ है, जितना गैर जमान नहीं बोलना, जैसे कुव्वत ऐसा किसी किसी नहीं। लोग क्या कहते हैं कि लोग जो है वो वर्क ऑफ द होली स्पिरिट रूह दे काम रूह दे बपतिस्मे दे नाल मिक्स कर देते हैं। बड़ी सारी डिनोमिनेशन ने प्रॉब्लम की है कि जो साढ़े पैंतीस कॉस्ट भाई लोगों को इज्जत करना शुरू कर दिया, कहते जो जो तक तुम गैर जमान नहीं बोलोगे असं तुम सच्चे क्रिश्चियन नहीं बनना, जो कि गलत बात है। हमें निजात रूह के बपतिस्मा से नहीं मिलती, हमें रूह का बपतिस्मा निजात की वजह से मिलता है। हालेलुया, सो वी नीड टू अंडरस्टैंड, अगर कोई आपको ये कहता है कि आपके पास रूह का जिसका बपतिस्मा नहीं है तो आप निजात याफ्ता नहीं, वो गलत तरीके है। यू आर बॉर्न अगेन एंड देन नाउ यू आर रेडी, तुसी बॉर्न अगेन हो गए और तुसी पाक रूह नूं रिसीव करने लई रेडी हो। हालेलुया। दूसरी साइड ते की होंदा है कि बहुत सारी डिनोमिनेशन कहते हैं लेकिन फिर भी आपको रूह के बपतिस्मा की जरूरत है, वो एक डिफरेंट लेवल है। जब तक गैर जमाने नहीं बोली, जब तक नेक दे रिसीव नहीं की, रूह का काम तो होता रहेगा, रूह आपको तैयार कर रहा है, ये रूह का काम है आपकी जिंदगी। आप दुआ करते हैं, आप चर्च जाते हैं, ये रूह का काम है आपकी जिंदगी। इवन के गुनाहगारों की जिंदगी में भी रूह का काम होता है, रूह लेने के आता है, खींच खींच के लाता है, लेकिन रूह चाहता है कि अब रूह के काम के बाद आपकी जिंदगी में रूह का बपतिस्मा भी हो। हालेलुया। गुलाम चाहता है कि आप रूह के बपतिस्मा को रिसीव करें, और उसको रिसीव करने के लिए आपको डेस्परेट होना पड़ेगा, तुम प्यासा होना पड़ेगा, जिवें कलाम लिखे कि जेड़ा प्यासा है वो मेरे कोल आवे ते मैं उहनू पानी देवां। हालेलुया। तो जब प्यासा आप गर्मी वाले बोले पे रहते हैं, प्यास लगी हुई है, क्या होता है, बच भर के जरा अपने पानी पीते। मसला ये है कि जब किसी ठंडी गाल बैठी 90% लोग चर्च में डिफिकल्ट बैठे होते हैं, हारे हुए बैठे हैं, छोटी छोटी गाल तुसी रोन लग पे, छोटी छोटी गाल तुसी कर पे। एक मारी बहन जी को मुझे कहते हैं मुझे बड़ी बड़ी प्रॉब्लम है, बड़ी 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 प्रॉब्लम। मैंने कहा क्या हो, वो तो हमारी दस बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। मैं कहा फिर भी नहीं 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 मेरी तो समझ नहीं आता, बहुत बड़ी प्रॉब्लम। मैं कहा अच्छा, तो मैं कहा यीशु कितना बड़ा है, कदी चेक कीता, बहुत बड़ी प्रॉब्लम भाई, इतनी बड़ी प्रॉब्लम, पहाड़ इतनी प्रॉब्लम। यीशु ने कहा कि अगर कहे तो ये पहाड़ जो है यहाँ से उखड़कर समुद्र में जाकर निकाल ले, इतनी बड़ी प्रॉब्लम के ना, यीशु मसीह सबसे बड़ा है। हालेलुया। यीशु मसीह का हर प्रश्न बड़ा है, लेकिन मसला यह है कि वी हैव डिफीटेड माइंडसेट, हमारा जो ज़हन है वो हारा हुआ है, और रूहानी जंग जो है वो बैटल जो है वो ज़हन की बैटल है, आपके दिमाग में वो बैटल है। अबलीस ने वो बेईमानी काम इत्तादी हमारे ज़हन में डाल दी थी, इससे पहले कि जंग शुरू हुआ हम पहले ही हार चुके थे, हम पहले ही हारे। जब मैदान में टीम जाती है खेलने के लिए, क्रिकेट की या फुटबॉल की,
दो तरह के टीम उतरती हैं, एक वो टीम जो के जीतने के लिए उतरती है, दूसरी वो टीम होती है जो कहती है कोशिश करना हार के ना आना, ऐसे कहते हैं ना, आपका मैनेजर आपका कोच कहते हैं कोशिश करना हार के ना आना, गोल ना करा लेना, वो डिफेंसिव माइंडसेट होता है। दूसरे कहते हैं जाओ आज लेना पता लग ना दे देना, आज टीम उतरी जीत के आना, हाल ही में हमारी एशियाएं जो है वो पहले माइंडसेट हम हर वक्त डिफेंसिव रहते हैं, वो बीमारी आ जाए, वो ये दे, वो बोल दे, बच्चे जेडे परेशान, आज फीस कहीं ना आगे, आज ये कर करता आगे, ये वो अपना, हम जो है वो लहर को देखते रहते हैं और डूबते रहते हैं। ऐसे था ना, पत्रस ने ये किया था, लहर को देखता था और वो डूबता था, जब तक यीशु को देखता था वो चलता था, जैसे लहरों को देखता था डूबता था। हमारी कलीसियाओं में लोग ऐसे हैं, बंदा बैठा है कहता जी यीशु कोल आ गए, कोई यीशु कहते दसो तो की करी, ओ असी को बंदा लभ रहे हैं जेड़ा पानी को हिलावे ते फिर सानू कोई दसण दे वे ते फिर असी जेड़ा ना सही हो जाए, यीशु ने ऐसे सामने नहीं बताता है, उसको नहीं वो यूज करता, उसको पता भी है, अंधे फकीर को पता था कि यीशु आया, उनको तो नजर भी नहीं आता था, उसको उसने तो कभी देखा भी नहीं था यीशु को, लेकिन बाइबल में लिखा है कि जिस किसी ने उसके कान में बोला आज यीशु ताड़े को आया, आज यीशु साढ़े पेंट दे रहा है, किसी ने देख के कान में बोला वही तेरे पता है यीशु आया, उसने किए तो भी मैंने की था चिल्लाया यीशु विच पर रैम आले लोगों ने क्या कहा शट अप प्लीज भाई अपने बात पे भाई क्या कर रहे हो, उन्होंने बाइबल में लिया हो तो दिख रहा है, हाले ले ऑन द अदर साइड 38 वर्ष का बीमार पानी ने लगा लिए मिन्नू कोई लैण आले कोई नहीं था मेरे नाल ही कोई नहीं था, ये सामने खड़ा है और उसको देखेगा तू क्या कर सकता है, मुझे एक कोई बंदा ही नहीं चाहिए, बंदा ही है कि मेरे पास यीशु को इग्नोर करके वो बंदों की फिक्र करता, लेकिन मेरे से तो इट डजंट मैटर आप कितने कमजोर है, आप उस औरत से ज्यादा कमजोर नहीं हो सकते जिसको 12 बरस से खून जा रहा है, लेकिन बाइबल कहती है कि उसके अंदर रूह का काम होना शुरू, हालेलुया, उसने अपने से डबल डबल बंदों को क्योंकि क्राउड में उस जमाने में मोमेंट मर भी जाते थे, और आज उसने देखा कि आज उसके हाथ से ऐसे लग रहे जैसे इतना बड़ा मर्द जो 6 फुट जवान है वो एंड काट रहे जिवें पता नहीं क्या उसके अंदर एक अजीब सी वो बताई गई, हालेलुया, वो क्राउड में पीछे से आ रही उसके जाके यीशु को हालेलुया हालेलुया, उसका माइंड सेट चेंज हो गया, उसका उसका जहन बदल गया, और बाइबल कहती है अकल नहीं हो जाने के सबब से नहीं हो जाने के सबब से सूरत पकड़ते जाओ, हमें इख्तियार को रिकग्नाइज करना होगा, हमें अपनी पावर को रिकग्नाइज करना होगा और मानना होगा, हमें अपनी सोच को बदलना होगा और फिर खुदा हमें देगा, और आज मैं आपको बताता हूँ हो सकता है हमें से कोई किसी भी मसले को लेकर बैठा हो, अंधे को उन्होंने किया उन्होंने यीशु पेंट जाओगे, हालेलुया सुने यीशु गली पहुंच गए आधे में अंदर पहले से था, सुबह उन्होंने कहा था कि यार आज बड़ा शोर पै गया, उन्होंने कहा यीशु आना लिया था अंदर शोर था ठीक है, पूछा उसने कहा यीशु कौन है, यीशु जड़ा शिफा आधे में यीशु अच्छा शिफा है बोल की था वो उन्होंने लाल में भी दिया गया आधे में बोल की है वो नहीं सिर्फ लाल में नहीं गोल में देने में अच्छा सुने दस कोड़ी है जिंदा की था आधे में अंधा सोची जाए अंधे को ये फायदा है कि उसकी आंखें बंद है क्योंकि ईमान सुनने से पैदा होता है देखने से सारे लोग बहुत ज्यादा तो लोग देखते हैं और वो धोखा भी खाते हैं तो प्लीज भी मौजे कर देते हैं, मसला सिर्फ ये है कि मूसा की लाठी पर लाठी सांप बनी थी जादूगर ने भी की थी लेकिन उसकी लाठी बाकी को खा गई थी अरे क्योंकि खुदावन के इख्तियार पर है प्रेज द लॉर्ड, तो क्या हुआ कि वो देखता नहीं था वो सुनता था सिर्फ, और जैसे सुनता जा रहा है उसका ईमान बढ़ रहा है, किसी ने आप उसको कहो भाई तेरे को पता है कि यीशु वो वे जिनने जिनने पानी दे चल के खाया से अच्छा बोल की नहीं है उन्हें जी 5000 लोग हैं रोटियां खिला दी अच्छा है ना भी वो भाई भी ये उसके पास 5 रोटियां थी उससे खिला दो अच्छा इतना बड़ा बात है हालेलुया, आज से उसके अंदर ईमान होना शुरू हो गया था, किसी ने उसने सोचा होगा आज तक मैं जेड़ा ना यीशु दे बच्चे लग नहीं लगा आज यीशु को मैंने मिले बगैर नहीं जाना, वो सिर्फ उसने मान से कहा काश मैं उसको देख सकता काश मैं उसको उसको पता है कि वो नहीं देखो, लेकिन अमेजिंग बात है कि जब उसकी आंखें खुली पहला चेहरा उसने किसका देखा हालेलुया, आदम को जब खुदा ने बनाया और उसके नजरों में जिंदगी का दम उससे पहले क्या था वो
मुर्दा था, और जब उसने आंखें खोली उसने सबसे पहले अपने सामने किसको देखा, और वो बिल्कुल उसके चेहरे के पास था क्योंकि उसके अंदर वो दम फूटता था। ऑलमोस्ट किस के हाले ले खुदा ने उसको चूम लिया, हाले ले उसने कहा ये तो मेरा प्यारा बेटा है। आज मेरे जीजो आपको अब आंखें आपकी खुल जाए ईमान की, आपके सामने एक शख्स खड़ा होगा और वो शख्स कौन है, वो खुदा यीशु मसीह है। उस दिन उस कुफर नहूम के इलाके में यीशु मसीह आया था, आज रास-अल-खैमा के इलाके में यीशु मसीह आया था। ठीक है,
तो ये आज खुदा ने देख तैयार हो जाओ गुरुकुदस के लिए पास साहब आ जाएगा हम आपके लिए दुआ करें एक और चीज है जो कमेंट कर वो भी मुझे बता रहे हम में से बहुत सारे ऐसे लोग बैठे हैं जो दिल में ग्रंथ लेके बैठे हैं किसी भी किसी भी आपको पता है कि रंजिश गुस्सा अनफॉरगिवनेस गुरु को दस को रोक देती है बाइबल में लिखा है कि नूह ने दो परिंदे भेजे थे इस पर मुझे बता सकता है कॉन्सेप्ट एक उसने डाव भेजी थी और एक उसने क्या भेजा था कब्बा भेजा था तो क्या हुआ था कि डब जो थी वो वापस आ गई ऐसे ही है ना कब्बा क्यों नहीं लिया क्योंकि वहां पर क्या था लाशें थी कब्बा जो था इसलिए नहीं आया क्योंकि उसको खाने के लिए मुर्दार वहां पर बहुत सारे पड़े थे लाशें पड़ी थी लेकिन रूह जो था इसलिए वापस आ गया क्योंकि पाप रूह डेड बॉडी के ऊपर नहीं आया मुर्दों के ऊपर नहीं आया मौत के ऊपर नहीं आया आज खुदा भी अपना जो भेजेगा प्लीज भी अपने मित्रों के साथ हमारे खिलाफ खड़ा कर आपके ऊपर कौन ठहरेगा पापा या पापा डब ठहरेगी रू ठहरेगा या फिर बदरू ठहरेगा ये आपने याद रखना आप अगर यहां पर बैठे हैं किस तरीके से बैठे हैं हम किसको होस्ट कर रहे हैं किसको अट्रैक्ट कर रहे हैं किड़ी चीज साढ़े से ज्यादा अट्रैक्ट हो रही है खुदा की रू या बदरू हमारी जिंदगी में कैसा काम है क्या हम किसी मुर्दे को तो नहीं लेके बैठे क्या हम हमारे अंदर मौत को तो नहीं लेके बैठे क्या हम ऐसी अट्रैक्शन को तो नहीं लेके बैठे बैठे प्लीज हमारे अंदर ज्यादा इंटरेस्ट है और अगर खुदावंद आए तो हमारे अंदर कुछ भी ना अपना कर तो वी मस्ट आस्क अगर हम ग्रज लेकर रंजिशन लेकर दुख लेकर तकलीफें लेकर मायूसियां लेकर गुस्से लेकर एक दूसरे के खिलाफ बातें लेकर बैठे हुए आज आपको अपना बोझ गिरा देना होगा अपना लेकर हर उस बोझ को जो आसानी से उलझा लेता है अपनी जिंदगी से दूर करके खुदावंद की जुरी में आएंगे और अपने आप को खाली कर देंगे सबमिट कर देंगे एंड देन ही विल ब्लेस हालेलुया हालेलुया अगर तू प्यार है अपनी आंखों को बंद कर हालेलुया प्रेज द लॉर्ड रामदान तो दोनों ने कहा उन तो आज अगर तू अपनी जिंदगी खुदा को देना चाहता है चाहे वो पहली दफा हो चाहे वो रीडेडिकेशन हालेलुया अपना हाथ खुदा को सारे आंखें बंद कर कोई किसी को ना देख यहाँ पर आप किसी के लिए नहीं आए अपने लिए आए खुदा ये सुखी नास्ती की हुजूरी को रिसीव करने के लिए नास्ती को अपनी जिंदगी में निजात अहिंदा कबूल करता I accept it as my personal savior, as my Lord. मैं अपने खुदावंद के तौर पे, अपने मसीह के तौर पे, अपने निजात देने वाले के तौर पे मैं ले लेता हूँ अपनी जिंदगी साले की है प्रेज द लॉर्ड आई खुदावंद मुझे माफ कर मैंने गुनाह किया है और मैंने बदी की है मैंने तुझे रंजीदा किया है मैंने तेरे दिल को दुखाया है आई खुदावंद मुझे माफ कर दे आई खुदावंद मुझे माफ कर दे मुझे रिसीव कर रिसीव मी ओ लॉर्ड और हर एक शख्स को माफ कर दे जिसने आपके खिलाफ कभी कुछ किया अगर किसी के खिलाफ में कोई दिल में रंजिश कोई गुस्सा है कोई बदी है अपनी जिंदगी से दूर करने के लिए खुदा मैं सबको माफ कर दूं आई फॉरगिव एवरीबॉडी हालेलुया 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 दैट इज द एज सून एज यू विल डू दैट यू विल स्टार्ट रिसीविंग द होली स्पिरिट हालेलुया और आप गैर मन में दुआ शुरू करते हैं इसी वक्त जिस किसी को खुदा कर रहे गैर मन का मस्सा दे रहे खुदा मन कर रहे अपने मस्सा से चू रहे आप गैर मन में दुआ करना शुरू करते हैं अगर कोई बीमारी लेके बैठा हुआ है अपनी बीमारी पर हाथ रख जिससे पर हाथ रख के दुआ करनी शुरू कर दे ये सुखे नाम है हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 खुदा बड़ा काम करेगा बंधन टूटेंगे जुए टूटेंगे दांतें टूटेंगे बीमारियां जाएंगी Hallelujah. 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 Hallelujah.
ਆਪਣੇ ਤੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ ਦੇਖਣਾ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿਓ। ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਯਿਸੂ ਦੇ ਦੁਰੀ ਚਾ ਜਾਓ, ਯਿਸੂ ਦੇ ਦੁਰੀ ਨੂੰ ਮੰਨਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿਓ। ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਮੰਗਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਲਓ ਯਿਸੂ ਦੇ ਦੁਰੀ ਵਿੱਚੋਂ, ਯਿਸੂ ਨੂੰ ਮੰਗਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੇ। ਸਟਾਰਟ ਫਾਸਟ ਕੇ ਮੰਗ ਲਓ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ। ਟੁੱਟੇ ਤੋਂ ਪਾਓਗੇ, ਟਕਟਕਾਓ ਤੋਂ ਤੁਹਾਰੇ ਸਿੱਖ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਜੋ ਮੰਗਦਾ ਹੈ ਉਹ ਪਾਤਾ ਹੈ, ਕਿ ਟੁੱਟਦਾ ਹੈ ਉਹ ਉਸਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। Jesus, you made me, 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 Jesus, you made me,
और खोले खुदावंत की हजूरी में
Oh,
कभी नहीं छोड़ेगा
भी पर्सनल तौर तो खुदामंद ने वर्ड ऑफ नॉलेज के जरिए उनके सवालों में जवाब, उन्होंने मुझसे कोई शेयरिंग नहीं की और मुझसे शेयरिंग करने की जरूरत भी नहीं है। आमीन। शेयरिंग किसे करनी खुदा, खुदामंद ने उनका जवाब। प्रेज द लॉर्ड। खुदा और किसी की जिंदगी में काम, अगर आप बीमार थे और आप अपनी बीमारी को फील कर सकते हैं कि वो चली गई है हमारी। और जब मैं यहाँ आया तो तभी मेरे अंदर से रोना सा रहा था कुछ चीज़ें सोचते हुए, लेकिन जब मैं यहाँ आया और प्रेयर में था तो खुदा ने मुझे सारी बातों के लिए मुझे कुछ तसल्लियाँ दी, कुछ मुझे बताया कि इस तरीके से तू करेगा तो होगा। तो उस खुदा का शुक्र करता हूँ और इस मीटिंग के लिए मैं शुक्र करता हूँ। सबसे पहले मैसेज किया कि आपने मरे हैं। हालेलुया। आज